अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। तो आज मैं आपको अपने सारे कबूतर दिखाने जा रहा हूँ। ये चेक करें माशाल्लाह कैसे दाना खा रहे हैं। ये बिल्कुल हेल्थी और सही सेहतमंद है। ये माशाल्लाह एक बच्चा निकला हुआ है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। तो आज मैं आपको अपने सारे कबूतर दिखाने जा रहा हूँ। ये चेक करें माशाल्लाह कैसे दाना खा रहे हैं। ये बिल्कुल हेल्थी और सही सेहतमंद है। ये माशाल्लाह एक बच्चा निकला हुआ है।